हेलो गाइस, आज रिव्यू करेंगे नेटवर्किंग वायर। बने रहिए मेरे साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटी के आइकन को ज़रूर दबा देना। सो गाइस, मैंने इसे ऑर्डर किया अमेज़न से और मेरी केबल आ चुकी है। मैं इसे यूज़ करने वाला हूँ अपने होम राउटरिंग नेटवर्किंग सिस्टम में, क्योंकि मैं इंस्टॉल कर रहा हूँ नेटवर्किंग एट माई होम। सो मुझे एक अच्छी लैन केबल की ज़रूरत थी। इसको मैं बताऊँगा आपको। ये आई है मेरी जो फेडेक्स कंपनी से, और फेडेक्स इसका ब्रांड है एक्चुअली। और ये इंडोर केबल है। आप इसे आउटडोर में यूज़ तो कर सकते हैं, लेकिन आउटडोर के लिए बनी नहीं हुई है गाइस, इंडोर के लिए बनी हुई है। और मैं आपको बताऊंगा आप इसे कहाँ कैसे यूज़ कर सकते हैं, पूरा आपकी इसमें रिव्यू में बताने वाला हूँ इसका। सो मेरे पास यहाँ पर इसका आ चुका है, और मैंने साथ में ऑर्डर किए थे गाइस। इसका मैं प्राइस आपको एंड में बताऊँगा टोटल कितना आया मुझे प्राइस। उससे पहले आप देख सकते हैं मैंने इसके अंदर ये जो है प्लग्स मंगाए थे RJ45 के, और 20 प्लग्स आए हैं, और साथ ही 4 एक्स्ट्रा ही हैं गाइस। ठीक है, अगर टूट फूट जाए रास्ते में तो आपको एक्स्ट्रा ही मिलते हैं। उसके बाद ये हमारी केबल है। केबल काफ़ी अच्छी पैकिंग में आई है गाइस, बिल्कुल ही ऐसा लगता है एयर टाइट पैकिंग है। ये एक रैपर में लिपटी हुई है, आप इसका ये देख सकते हैं लोगो। और ये हमारी केबल है, आप पॉज करके अच्छे से देख सकते हैं वीडियो को। और इसके बारे में जो भी आप इसके बारे में देखना चाहें, पढ़ना चाहें, यहाँ पर जो लिखा हुआ है केबल के ऊपर, फटाफट इसको अनरैप करते हैं और देखते हैं केबल की क्वालिटी, आपको दिखाते हैं। सो गाइस, मैंने इसको अनरैप कर लिया है। ये मुझे काफ़ी अच्छी केबल लग रही है, स्मूथ है बिल्कुल। और इसके ऊपर जो है इंडोर यूज़ के लिए परफेक्ट केबल है गाइस। आउटडोर भी यूज़ कर सकते हैं, बिकॉज ये हीटिंग में हीट में जो अपना सन होता है उसके अंदर इतनी वार्म अप नहीं होगी, बिकॉज ये वाइट कलर में है। बाकी आउटडोर में आप इसको देखा जाए तो इसके ऊपर लेमिनेशन बहुत कम है गाइस। आप देख सकते हैं इसके ऊपर कोटिंग होती है बहुत कम है। सीधा वायर यहाँ से जो है आप देख सकते हैं, इसके ऊपर देखो वायर के ये कर्व्स इसके ऊपर शो हो रहे हैं वायर के ऊपर। सो गाइस, अगर इसके प्राइस की बात करूं तो मुझे टोटल इन दोनों का प्राइस मिला था 1200 समथिंग के आसपास। सो आप अभी इसका प्राइस आगे पीछे होता रहता है, आप चेकआउट कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो गाइस, अगर आप इसे ऑर्डर करना चाहें तो कर सकते हैं। आप इसे इंडोर में यूज़ करेंगे तो काफ़ी अच्छी चलेगी केबल, और आपको स्पीड पूरी मिलने वाली है। कैट 6 केबल है गाइस। और आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके आप मुझे बता सकते हैं। अगर आपको कोई क्वेश्चन क्वारी है, आप जानते हैं, आपने नीचे कमेंट कर देना है। Please like, share and subscribe to our channel for such videos. And comment below for any queries.